सारा पानी पानी। कोई भी प्ले ग्राउंड का ऐसा किनारा नहीं है जहाँ पे पानी ना हो फ्लड का। प्यारा सा शाह सुल्तान का ग्राउंड है जो देख सकते हैं फ्लड की ज़द में आ चुका है। बन सकते हैं ना स्पोर्ट्स के लिए। ये भी तो सरकारी रकबा है ना। एक सजा वाली है। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जैसा कि जानते हैं मैं हूँ साद सियाल शाह सुल्तानी। तो जी हाँ नाजरीन, आप देख सकते हैं हमारे शाह सुल्तान के अंदर जो दरियाए चनाब का जो बहाव है पानी का, ये देख सकते हैं ये सारा पानी पानी है। यहाँ पे फ्लड आया हुआ है और हमारे साथ यहाँ के जो इलाके के रहने वाले लोग हैं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाईजान, क्या लगता है भाई कि में फ्लड दी क्या सूरत हाल है? बस थोड़ा बहुत पानी इधर ही लग गए, कंडीशन आज रात दराई खड़ी है, अल्लाह खैर करे सी। अच्छा, बहरहाल दुआ गो है। अच्छा, नहीं और भी यानी सुनने में आ रहा है कि और भी यानी फ्लड आ रहा है पीछे से? जी हाँ, जी हाँ, आ रहा है ना? जी हाँ, अल्लाह चंगाई करे सी सारे बिना टिकटॉक सटार 893। ठीक, खान साहब तुसा क्या रखना चाहो? पानी चढ़दा पे भैया, हाल ही बिया चढ़दा पे कमल का फुट 1.5 फुट चढ़िया पे हुन। अच्छा जी हां, ये पानी चढ़िया पे भैया। नहीं हुन हाली तो क्या लगता है हाली भी मजीद है? ये औसी है। अच्छा हां, नहीं वाला हिफाजती इकदामात किते गन? ठीक से ना लग रसी। अच्छा हां, तोरी क्या यानी हिंदे विच रिस्पांसिबिलिटी है? तुसा टिकटॉक स्टार है, तुसा यानी क्या आवाम को मैसेज देते भी तू शाह सुल्तान वाले? आवाम को तो यो को जादे पे भाई तुसा मेहरबानी करते बाहर निकलो। अच्छा, हुन आवाम दी मर्जी बैठी रहे तो हुने दी मर्जी है। अच्छा, न तो हमें बाहर निकलने तो फायदा है। सही। नाज़रीन देख सकते हैं जी, ये शाह सुल्तान का दरिया चनाब और ये ड्रेन है शाह सुल्तान के साथ वाली, और इसके साथ जो है ना ये सारा जो है ना फ्लड ही फ्लड है। और तकरीबन यहाँ पे जो पानी है तकरीबन 2 से 3 फुट तक जमा हुआ पड़ा है। अभी सुनने में आया कि और भी आ रहा है यहाँ पे। आगे की भी मैं आपको कंडीशन दिखाऊंगा, जो आगे जो हमारा स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स है, प्ले ग्राउंड है शाह सुल्तान का, वो भी दिखाऊंगा। फ्लड का पानी ये तकरीबन ये देख सकते हैं सामने दरख्त है, तकरीबन 4 फुट तक पानी यहाँ पे जमा है। जी नाजरीन, ये शाह सुल्तान का जो प्ले ग्राउंड है, स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स, ये वो है, ये शाह सुल्तान का मशहूर। यहाँ पे भी यानी फ्लड का पानी शामिल हो चुका है। ये देख सकते हैं, मैं आपको सारा विजिट कराता हूँ इसका। शाह सुल्तान का जो है ना प्यारा सा खूबसूरत का यानी जो है ना ये प्ले ग्राउंड था, ये सारा अब जो है ना फ्लड की नज़र हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पे सारा पानी पानी है। तो आगे भी आपको यानी सारा जो है ना ये प्ले ग्राउंड का विजिट कराता हूँ। कोई भी प्ले ग्राउंड का ऐसा किनारा नहीं है जहाँ पे पानी ना हो फ्लड का। ये देख सकते हैं सामने, ये देखें अब वहाँ पे ट्रैक्टर लगे हुए हैं, मट्टी वगैरह डाल रहे हैं, और यहाँ पे जो हिफाजती बंद है उसको यानी बनाया जा रहा है। अभी कुछ यानी तकरीबन आज शाम तक ये हिफाजती बंद यहाँ पे बन जाएगी ताकि और पानी इधर से इधर ना आए। अभी जो है ना, जनाब क्या हाल है? ठीक है जनाब, क्या आखना चाहते हो इन बारे में? सामने सारा कुछ सपोर्ट। अच्छा ना, पानी दाखिल ठीक है, इतना बड़ा चंगा यानी था मनसूबा थी अगर आई पड़ेगा कोई समझ नहीं आने पे। इन्हें चाहिए कि स्पोर्ट्स ग्राउंड ना 15 दिन पहले यानी 15 दिन पहले, चलो पहले बंदा दसा देना है, दसा दे व्या ये तो बन सकते हैं ना स्पोर्ट्स हाँ, ग्राउंड। ये भी तो सरकारी रकबा है पे ना। सही, बिल्कुल। लेकिन समझ नहीं आती पे इन्हें क्यों बनाए ने। सही सही, हर बंदे दा इहो सवाल है। यही पे जेड़े वेले के जेड़ा ना इधर 8 साल फ्लड आंदे। सही सही सही। तो क्या मकसद है कि जने इधर बनावन दा उन्हें? जी हाँ, बिल्कुल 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 सही सही। तुम्हारी बिल्कुल यानी एक गाल बिल्कुल बजाय सही। ते उत्था कर बढ़ा सकते हैं, बढ़ा सकते ना, इतना कर ना बढ़ावे ना, क्यों उन्हें को पता है कि इतना कर हर साल फ्लड आंदे। हाँ जी नाजरीन, देख सकते हैं कि यहाँ पे ये बच्चों के लिए झूले वगैरह बनाए गए थे यहाँ इसी पार्क के अंदर, शाह सुल्तान स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के अंदर। वो भी अब यानी जो है ना पानी में डूब चुके हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे यानी बहुत यानी खूबसूरत जगह थी, और यहाँ पे जो सर सब्ज जो घास थी नीचे बैठने की, यार क्या बात थी। लेकिन अब देखो सारी खूबसूरती इनकी ख़त्म हो गई है। अल्लाह खैर करेगा। अल्लाह पाक से ये दुआ करते हैं अल्लाह पाक मज़ीद नुकसान से हमें बचाए और इस ग्राउंड को भी बचाए। आप भी दुआ करें, हम भी दुआ करते हैं। हमारे साथ ये जो फेमस टिकटॉकर शिका भाई भी मौजूद है। शिका भाई, आप क्या कहना चाहेंगे? हमारे इलाके शाह सुल्तान में फ्लड आ गया है यार, साहब को बहुत दुख जगड़े जिन्हें आवाम आई हुए ना, ये अफसोस करे नहीं हुए। हाँ ये एक सजा वाली हुई। अच्छा, अगर अफसोस करे कुछ चीज गिन देवा जेरे जेरे शुद्ध गरीब है। अच्छा, जेरे यानी सैलाब के मुतासर थे। अच्छा अच्छा, हुन तुसा इतने फेमस टिकटॉकर है, तुसा क्या आवाम को मैसेज देते हैं फ्लड दे वाले? आवाम को या को जाग सुन जेरे जेरे भी है ना के सैलाब जगान वाले परेशान थे, हुन दी इमदाद करो। जितना सा कल ही टॉपिक दे इंशाल्लाह वीडियो बने तो जेरे जेरे आवाम आई हुए थे ना, खाली एंजॉय करो। वाह जी वाह। जी नाजरीन, ये देख सकते हैं ये जीरे वाला चौक है हमारे शाह सुल्तान का। भी पानी, ये देख सकते हैं इस साइड पे भी पानी है फ्लड का, और इस साइड पे भी पानी है फ्लड का। यानी दोनों तरफों पानी पानी है, फ्लड ही फ्लड है। अभी जो है आपको आगे वाला सीन दिखाते हैं। यहाँ पे काफ़ी घर थे, यहाँ पे वो मुतासिर हो चुके हैं, और इधर भी काफ़ी घर थे वो भी मुतासिर हो चुके हैं। नाजरीन, अब शाम हो चुकी है, देख सकते हैं कि अब मगरिब की नमाज का टाइम हो गया है। तो कल इंशाल्लाह आपको नई अपडेट दूंगा इस सैलाब के बारे में शाह सुल्तान में। अपने
अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।